इसको भी उसी तरह से रगड़ के साफ़ कर लेना, ठीक है। ये वाली इसमें दोनों लोग लगा देना है और ये ठीक उसी तरह से इसमें सेट कर देने हैं। और ये स्प्रिंग ये होल पर रख देना है दोनों को, ठीक है। ये वाली कलट कर ये स्प्रिंग पर इस तरह से कुछ रख देने हैं और ये मैग्नेट को कॉइल के अंदर इस तरह से सेट आपको कर देना है। और ये ढक्कन पीछे की ओर से आपको लगा देने हैं, लगा करके बोल्ट से टाइट कर देने हैं, ठीक है। और स्क्रू ड्राइवर से भी इस तरह से कुछ टाइट कर देने हैं, ठीक है। अब ये हो गया। अब ये बेरिंग को कर देते हैं साइड। ये ऊपर वाला ढक्कन भी हम लगा देते हैं, ठीक है। ये वाली ढक्कन लगा करके बोल्ट से टाइट कर देना है। अब ये कंप्लीट हो ही गया है दोस्तों। चलो इसे हम चेक करते हैं कैसी इसका आवाज़ है नहीं है, ठीक है। ये देखो दोस्तों, कोई भी आवाज़ इसमें नहीं है, परफेक्ट एकदम, कोई दिक्कत नहीं है, कंप्लीट है, मस्त रिपेयरिंग हो चुकी है।